हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज आप देख सकते हैं मेरे हाथ में HP का K300 ये गेमिंग कीबोर्ड आ गया है। प्राइस पड़ा अराउंड 650 रुपीज़ अमेज़ॉन से। तो आज ही आया है, तो इसे अनबॉक्सिंग करते हैं और मैं मेरा PC से कनेक्ट करके भी देखूंगा। ठीक है, तो ये है मेरा नया चमचमाता हुआ HP का K300। तो अभी खोल लेते हैं। ओके, यहीं से ही खोल लेता हूँ। खुल गया है। ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन नहीं चाहिए इसे, रखेंगे साइड में। पहली बात, वायर बहुत मोटा लग रहा है। वेरी थिक वायर है ये, बहुत ही मोटा। मेरा जेनरिक कीबोर्ड से तो बहुत ही मोटा है। और इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये इसका कवर, ये भी साइड में रख देता हूँ। और ये है इसका कीबोर्ड, देखिए हैवी है, दिख रहा है, मोटा भी है। एंड इट सेज गेमिंग कीबोर्ड K300 मेड इन चाइना। बहुत ही हैवी लग रहा है। इट्स हैवी कीबोर्ड, बहुत ही हैवी कीबोर्ड, मोटा तार। तो लेट्स कनेक्ट। ओके, तो ये मेरा PC चाबी आ गया है। ये है मेरा जेनरिक कीबोर्ड। तो इसे हटाएंगे और इसे लगाएंगे। ओके, निकाल देता हूँ। ये आउट एंड ये इन। ओके, चाय को नीचे रख देता हूँ। और आप देख सकते हैं ये चमचमाता हुआ गेमिंग कीबोर्ड HP का, बहुत ही सॉलिड लग रहा है। आई कैन फील एस्केप। वाओ, फीलिंग तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, रियली नाइस। यहाँ पे ये मेरा सिस्टम और ये है मेरा चमचमाता हुआ गेमिंग कीबोर्ड। एक और बात का, ये लाइट तो थोड़ा मतलब अच्छा ही दिख रहा है, बट लाइट अगर मैं ऑफ़ कर दूँ तो और अच्छा दिखेगा। रुकिए, ऑफ़ कर दिया हूँ एंड इसका भी ऑफ़ कर दिया हूँ। तो आप देखेंगे RGB इतनी अच्छी तरह से आ रहा है। इसका थोड़ा ब्राइटनेस कम लग रहा है, बट आई थिंक ओवरऑल 600 रुपीज़ में तो ये अच्छा ही डील लग रहा है। सो वर्थ इट, अच्छा ही है। एंड यू कैन ऑलवेज गो फॉर दिस HP K300 गाइस। आज के लिए इतना ही। टेक केयर, बाय बाय।